Welcome to the day 1 of 60 Days Before College series. I ignored this habit during my J prep for months. Maybe it can fix my life again. सो गाइस क्या है, मैं जब 10th क्लास में जब भी मैंने 10th क्लास से जर्नलिंग करना स्टार्ट किया था, तब मुझे जर्नलिंग करके एक अलग ही सुकून, अलग ही पीस मिलती थी। तो मैं कभी कभी जेई की प्रेप में मेरी जो जर्नलिंग की हैबिट थी वो छूट गई थी। इसलिए आई एम नाउ स्टार्टिंग ऑल ओवर अगेन, और अब मैंने आज से प्रॉमिस किया है कि मैं आज से रोज़ जर्नलिंग करूँगी। और तुम्हें भी जर्नलिंग करनी चाहिए, बिकॉज ये हमारी मेंटल हेल्थ के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। ये जो सीरीज़ है ये मैं बना रही हूँ, अगले 60 डेज़ तक मैं पोस्ट करूँगी। जो भी मैं करूँगी 60 डेज़ से नई चीज़ें सीखूँगी। जेई से कैसे मैं जेई के फेज़ से बाहर निकल के अपने आप को दोबारा नॉर्मल वर्ल्ड में कैसे ला रही हूँ, और नई चीज़ें सीखूँगी, दोस्तों के साथ एंजॉय करूँगी और कॉलेज के लिए अपने आप को प्रिपेयर करूँगी। बिकॉज़ ये जो टाइम है बहुत ही कम टाइम है, इसी में हम लोग को अपनी स्किल्स वगैरह बढ़ानी है। सो गाइस, दिस इज़ द साइन यू शुड ऑल्सो स्टार्ट जनरलिंग।